Hello dear students, a very good day to all of you. We will start our day with the COVID pledge. I, Reena Verma, commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow key COVID appropriate behaviors. To always wear a mask, face cover, especially when in public places, to maintain a minimum distance of 6 feet from others, to wash my hands frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win this fight against COVID-19. I hope all of you are staying home, safe from this coronavirus disease, following the key instruction as given by your parents and teachers, like wearing masks, keeping social distance and washing your hand gradually at regular interval of times. Today we will resume with our preparatory assignment, that is of the first chapter of geography. We will start with the single term, name them. So, which map shows a large area? A small scale. Which of map provide great detail of natural man-made features? Large scale maps. Which type of scale is depicted by a straight line, that is geographical scale? Next is, what is rough drawing without a scale or convention symbol is called sketch. That is a rough drawing, so it is called sketch. On the map, what is the arrow with the tip marked with letter N is called, it means north line. Now we are having part E, that is geographical region. Why is it difficult to show curved surface of earth on a flat map? It is difficult to show curved surface of earth on a flat map because it is curved. क्योंकि ये curve होती है बेटा, थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है. If we flatten our curved surface, it will tear the stretch. अगर हम इसको flat करने की try करते हैं तो ये फट जाता है. Map made by use just tearing about a central point or line makes things look bigger than they are and always away from the point on the line. Now our next is, why are globes the only true models of the earth? Now globes are the only true models of the earth because it is 3D representation of actual earth. Continents, oceans, latitudes, longitudes, all are drawn on the globe to depict the exact location of place in relation to each other. Now these two are the reasons. Next is F part, answer in a paragraph or two. Okay, how can a map with RF, RF means representative fraction, RF scale be read and understood all over the world? So here the map with the RF scale shows the ratio of the map, distance to the ground, distance in term of fraction. तो जो RF fraction होती है बेटा, उसमें जो map में हम distance दिखाते हैं वो actual distance के साथ एक particular ratio में होता है. कैसे होता है? जैसे RF हम लेते हैं representative fraction, ठीक है? तो map पे distance क्या होगा? मान लेते हैं कि हम एक सेंटीमीटर को लेते हैं 50,000 मीटर्स के बराबर, ठीक है? तो इट मींस 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 50,000 मीटर्स, राइट? तो जब हम वहाँ पे 50,000 मीटर्स कवर कर लेंगे तो मैप पे हम इसको कितना दिखाते हैं? 1 सेंटीमीटर दिखाते हैं, ओके? हैंस 1 इज़ द डिस्टेंस ऑन मैप. तो मैप पे वो डिस्टेंस 1 हो गया और ऑन द ग्राउंड वो डिस्टेंस हो गया 50,000. तो इट मीन्स अगर हम मैप पे 1 सेंटीमीटर का पॉइंट रखते हैं, इट मीन्स एक्चुअल ग्राउंड में वो 50,000 मीटर का ट्रेवल करता है. अंडरस्टूड? नेक्स्ट इज, हाउ डज कंपस हेल्प यू टू आइडेंटिफाई 4 कार्डिनल पॉइंट्स? नाउ कंपस इज नेविगेशन इंस्ट्रूमेंट्स यूज टू डिटेक्ट द नॉर्थ डायरेक्शन. क्योंकि हम सभी को पता है मैग्नेटिक कंपस ऑलवेज डिनोट द नॉर्थ साउथ डायरेक्शन, राइट? ये हमेशा नॉर्थ एंड साउथ की डायरेक्शन को ही पॉइंट करती है. एरो पॉइंट ऑलवेज डिनोट द नॉर्थ साइड. इट हैज़ मैग्नेटिक नीडल. इसमें मैग्नेटिक नीडल होती है एंड अलाइन इट्सेल्फ अलोंग द नॉर्थ एंड द साउथ ऑफ द डायरेक्शन ऑफ अर्थ, ठीक है? तो वन पीस ऑफ पेपर मार्क द नॉर्थ डायरेक्शन,
एक पीस ऑफ पेपर पे हम क्या कर लेंगे, एक तरफ नॉर्थ डायरेक्शन दे देंगे और विद द कंपस, फिर कंपस की हेल्प से हम उसकी बाकी की जो चारों डायरेक्शंस हैं उनके कॉर्डिनल पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे कंपस का जो एरो पॉइंट होता है वो नॉर्थ की तरफ होता है। जब एक पेज के ऊपर नॉर्थ लिख के हम उस पर मैग्नेटिक कंपस को नॉर्थ डायरेक्शन में करके रख देते हैं, देन उसके बाद हमें बाकी की तीन डायरेक्शन साउथ, ईस्ट एंड वेस्ट सभी पता लग जाती हैं। नेक्स्ट इज, व्हाट इज अ मैप, राइट? A map is a visual representation of a portion of earth, ठीक है, map जो है earth का visual representation होता है, right? Maps are 2D representation of earth crust, और हमारी earth का जो है वो 2D representation होता है। 3D क्या होता है बेटा? Globes, जो as it is like earth होती हैं, and maps always होता है 2D, यानी कि in the dimension of length and breadth. मैप्स आर मेड विथ प्रॉपर टाइटल्स एंड डायरेक्शन। जब भी हम मैप को बनाते हैं उस पर प्रॉपर टाइटल होता है कि ये मैप किसके रिलेटेड है या इन मैप्स में क्या क्या है, एंड डायरेक्शंस यानी कि कौन कौन सी उसमें नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ ईस्ट, साउथ वेस्ट, ये सभी डायरेक्शंस जो है वो नोटिफाइड होती हैं, ठीक है। साथ में क्या होता है बेटे? लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड, प्लस साथ में होते हैं लेबल्स एंड लीजेंड्स। लीजेंड्स क्या होती हैं? जो कुछ पर्टिकुलर प्लेसेस हैं जो उनको सिंबल्स दिए जाते हैं, एंड लेबल्स होते हैं जगहों के, जैसे टेंपल हो गया, मॉस्क हो गया, होटल हो गया, हॉस्पिटल, लाइक दैट, ठीक है। प्रॉपर स्केल सिंबल कलर्स आर यूज, तो हम प्रॉपर स्केल का इस्तेमाल करते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी पॉइंट पे आके मीटर का इस्तेमाल कर लिया, कहीं पे सेंटीमीटर का, कहीं पे मिलीमीटर का। प्रॉपर स्केल्स का यूज़ किया जाता है, सिंबल्स का और कलर्स का। जैसे हम बोलते कि ऑल टेम्पल्स आर शोन इन ब्लू कलर, राइट? ऑल चर्च आर शोन इन वाइट कलर, ऑल गुरुद्वारा आर शोन इन ऑरेंज कलर, एंड ऑल मॉस्क आर शोन इन ग्रीन कलर। तो ये कलर्स के साथ हमें ईजिली डिनोट हो जाता है ये कि ये सिंबल किस चीज़ का है। मैप कैन बी ड्रॉन ऑन एनी थिंग, ठीक है, मैप्स को हम कहीं पर भी ड्रॉ कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। मान लो अगर हमें सिर्फ टेम्पल्स का मैप ड्रॉ करना है तो हम सिर्फ टेम्पल्स को लेके मैप बना सकते हैं, ठीक है। तो दैट इज़ ऑल फॉर टुडे, वी विल रिज्यूम विद अवर 4th, 5th एंड 6th क्वेश्चन लेटर ऑन। थैंक यू वेरी मच।